अरे बेटा, आज तक मैंने शेर नहीं देखा। जा मेरे लिए जंगल से एक बड़ा शेर पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे चैन से सोने भी नहीं देती। आज जंगल से सबसे खतरनाक शेर पकड़ के लाऊंगा। मेरी माँ बहुत खुश हो जाएगी। ओ भालू, हट मेरे रास्ते से, नहीं तो तुझे मार डालूंगा, समझा? भालू को ठिकाने लगा दिया। अब मुझे शेर ढूंढना है। ओ शेर, चल मेरे साथ, नहीं तो तुझे भी जान से मार दूंगा, समझा? शेर कहता है, अगर ये सब तुम्हें लाइक सब्सक्राइब कर देंगे तो मैं चलाऊंगा। माँ जल्दी बाहर आओ, मैं आपके लिए शेर ले आया। अरे वाह बेटा, तू तो सच में मेरा लाडला हीरो बेटा है रे।